सब्सक्राइब करें हमारे चैनल जेनरॉन टेक को और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप सबसे पहले देख पाए। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। दोस्तों ये रहा हमारा बोया M1 माइक और ये अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग देखेंगे कि क्या खासियत है इसके अंदर, ताकि सारे के सारे यूट्यूबर्स जो है वो यही यूज़ कर रहे हैं बोया M1 और ये बहुत सस्ता भी है। अमेज़ॉन पर आपको मिल जाएगा। इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप खरीदना चाहें क्लिक करें और परचेस कर सकते हैं। बहुत ही स्पेशल माइक है, आप प्रेजेंटेशंस के लिए यूज़ कर सकते हैं, ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं अच्छी सी अपने वीडियो के अंदर। चलिए दोस्तों इस लैपल माइक को अनबॉक्स करें। पीछे अगर देखा जाए कुछ फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस दिए हैं इस ओमनी डायरेक्शनल माइक के लिए। बोया का यहाँ पे आपको होलोग्राम मिल जाएगा। जेन्युइन प्रोडक्ट, ऑथेंटिक प्रोडक्ट, खरीदना चाहे अमेजोन से ज़रूर खरीदे। लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर। इसकी अनबॉक्सिंग देखें कि क्या क्या चीज़ें इसके साथ मिलती है। तो सबसे पहले बोया का पाउच है, मैनुअल्स है कुछ। तो यहाँ पे दो चीज़ें, एक कार्ड है चाइनीज़ में लिखा हुआ है, इंग्लिश भी है, नोटिस है ऑन ऑफ का, ये मैं आपको बता दूंगा क्या है इसमें, कैसे यूज़ करना है मैनुअल। मैं आपको बता ही रहा हूँ तो इसकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं। दोस्तों ये रहा हमारा बोया का पाउच, ठीक ठाक सा पाउच है। ये देखो ये निकल रहा है। ये रहा हमारी पहली चीज़ जो है बोया M1 माइक। ओहो हो। दोस्तों ये रही पहली चीज़ जो है माइक बोया M1। थोड़ी देर में इसके बारे में बताता हूँ। पहली चीज़ तो हमारी निकल गई कि इसमें माइक है। दूसरी चीज़ इसके अंदर है एक सिलिका जेल मैं अंदर ही छोड़ देता हूँ। और ये कुछ चीज़ें हैं जो इसके साथ हमें मिली है। ऐसे ये रहा। सबसे पहले तो हमारे पास 1/4 एडेप्टर है जो हम ऑडियो रिसीवर में लगा सकते हैं। यहाँ पर आपका 3.5 mm का जैक लग जाएगा इस बोया माइक का। इसे ले लूँ मैं हाथों में। इसे आप लगा दे इसके अंदर। ये अब आप किसी बड़े ऑडियो रिसीवर में लगा सकते हैं। दिस इज़ गुड। ये एक अच्छी चीज़ है साथ में आई है। साथ में इसके साथ एक लैपल क्लिप है। ये आप क्लिप इसे मैं जोड़ूंगा थोड़ी देर में। ये है एक विंड स्क्रीन फोम की और एक छोटी सी बैटरी। बैटरी इसलिए ताकि आप अगर इसे यूज़ करना चाहे कैमरे पर, यानी कि अगर आपके पास है DSLR और अगर आप इस माइक को यूज़ करना चाहते हैं DSLR पर, तो यहाँ पर आपको बैटरी का पावर देना होगा। चलिए अब सबसे पहले इसकी बैटरी हम इंस्टॉल करें। ऐसे आप घुमा दे ऐसे और इसमें आप बैटरी लगा सकते हैं। दोस्तों इस बोया माइक की जो खासियत है वो ये है कि इसे आप अपने फ़ोन पर भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसे अपने DSLR के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। कंप्यूटर के साथ भी आसानी से यूज़ हो जाएगा। चलिए इसकी बैटरी हम लगा दें। आप देख पाएंगे इसके यहाँ पे बस आप इसे इसकी बैटरी लगा के मैं मिलता हूँ थोड़ी देर में। लग जा भाई। दोस्तों ये लग गई बैटरी। थोड़ी डिफ़िकल्ट थी लगानी बट लग गई। मैंने स्प्रिंग को थोड़ा खिसका के लगा दिया। दोस्तों इस तरीके से लगाएंगे बैटरी। ये जो है ये बाहर के इसे खींचेंगे तो बैटरी बाहर आ जाएगी। बैटरी लग गई। बंद कर देते हैं इसे। दोस्तों ये था बोया माइक का बैटरी इंस्टॉलेशन। अब यहाँ पर आप देखें ये जो एक छोटा सा अडेप्टर दिया हुआ है, इसकी मदद से आप इसे यूज़ कर पाएंगे स्मार्टफोन पर भी और कैमरास पर भी। यानी कि अगर आप अपने स्मार्टफोन पर यूज़ करना चाहते हैं अपने बोया माइक को, तो ये जो आपका नॉज है छोटा सा, इसे नीचे रखें स्मार्टफोन पर। और जब आप अपने DSLR पर यूज़ करना चाहते हैं तो इसे ऊपर कर दे। तो जब आप इसे ऊपर करेंगे तो ये आपके DSLR के साथ काम करेगा। इसे हम फिलहाल नीचे रख लेते हैं क्योंकि हम स्मार्टफोन पर मैं आपको अभी थोड़ी देर में टेस्ट करके बताऊंगा। ये रहा हमारा माइक। इसका फोम भी लगा लेते हैं। ये रहा इसका फोम। ये फोम लग गया। ओके बेहतर। दिस इज़ डन। और ये रहा इसका लैपल क्लिप। ये क्लिप भी हम अटैच कर लेते हैं। इसे आप
ये जो छोटा सा जो नॉच है यहाँ पर आप करके प्रेस कर दें। ओके, सो दिस इज डन दोस्तों, ये हमारा जो माइक है वो तैयार है। सो अब यहाँ पर ये जो वायर की लेंथ है ये आई थिंक 5 मीटर के आसपास है। थोड़ी देर में मैं लेंथ जो है वो आपको दिखाता हूँ। और ये रहा हमारा गोल्ड प्लेटेड 3.5 mm का पिन। इसमें आपके 4 पोल्स दिए हुए हैं। 4 पोल्स की मदद की वजह से या 4 पोल्स की मदद से आप इसको अपने स्मार्टफोन पर भी यूज़ कर सकते हैं बहुत आसानी से। सो दिस इज़ गुड। सो गोल्ड प्लेटेड अच्छी बात है ये, और फर्स्ट क्लास दोस्तों। सो ये रहा आपका माइक, और बहुत ही बेहतर माइक है। इसकी जो टेस्टिंग है थोड़ी देर में मैं आपको सुनाता हूँ। इसकी जो आवाज़ है कि कितनी खूबसूरत सी आवाज़ इस माइक से आती है। और सारे के सारे जो यूट्यूबर्स हैं वो इसी माइक को ही यूज़ करते हैं, बिकॉज ये बहुत ही बेहतर और इजी इंस्टॉल्ड माइक है जो आप अपने डिवाइस के साथ इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और आवाज़ भी बहुत बेहतर आती है और सस्ता भी है। लगभग ये आप 1400 से 1800 के आसपास या आप अमेजोन से या फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। सो दोस्तों, अगर खरीदना चाहे इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करें, ज़रूर खरीदें। सो जाइएगा नहीं कहीं, क्योंकि अभी मैं इसकी टेस्टिंग आपको बताऊंगा। मैं इसे टेस्ट करके बताऊंगा आपको कि बिना इसके कैसी आवाज़ आएगी और इसके साथ कैसी आवाज़ आएगी। अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हैं मेरी, ये डायरेक्टली मेरे मोबाइल फ़ोन पर रिकॉर्ड हो रही है। और अब थोड़ी देर में आप डिफरेंस जानेंगे जब मैं इस बोया माइक के थ्रू रिकॉर्ड करूंगा। सो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि कैसी इसकी आवाज़ है। सो दोस्तों, अभी हम कर रहे हैं हमारे बोया माइक की टेस्टिंग। और टेस्टिंग से पहले मैं आपको बता दूं कि अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं ये सीधे मेरे मोबाइल फ़ोन से रिकॉर्ड हो रही है। कोई भी छेड़छाड़, कोई भी एडिटिंग मेरे ऑडियो के साथ मैंने नहीं की है, ना ही मैं इस बोया माइक की ऑडियो के साथ करूंगा। सो यहाँ पर आप जो आवाज़ सुन रहे हैं वो सीधे मेरे मोबाइल फ़ोन के थ्रू आ रही है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि बोया माइक जो है, ये जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जितने भी बड़े यूट्यूबर्स हैं जो बहुत सारे पैसे यूट्यूब से कमाते हैं, चाहे वो टेक्निकल गुरुजी हो जाए, टेक्निकल सागर हो जाए, शर्मा जी टेक्निकल हो जाए, टेक्निकल दोस्त हो जाए, ये सारे के सारे जो है वो यही बोया माइक यूज करते हैं। उनके पास और भी माइक्स होंगे, बट उनका जो मेन जो इम्पोर्टेंट माइक है वो यही है, बोया माइक। आप भी खरीदे। जो परचेज लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करें, यानी कि जो लिंक है वो क्लिक करें और खरीदे अभी के अभी। और खास बात तो आपको पता ही है, ये माइक जो है ये आपके DSLR के साथ भी यूज होता है और आपके स्मार्टफोन के साथ भी यूज होता है। सबसे खास बात इस बोया माइक की यही है। सो अभी एवरीथिंग इज डन। मेरा जो थोड़ा वायर उलझ गया था तो मैं उसे सीधा सॉल्व कर रहा था। सो अभी मैं ये ऑडियो जो है यानी कि मेरा जो बोया माइक है वो मैं कनेक्ट करूंगा मेरे स्मार्टफोन पर। तो कनेक्ट करने से पहले मैं मेरे जो मोबाइल फ़ोन है उसके थ्रू ऑडियो थोड़ी आपकी जो ऑडियो है वो मैं सुना देता हूँ कि कैसी मेरे मोबाइल फ़ोन पर ऑडियो आती है। वैसे तो आप सुन ही रहे होंगे, बट अगर आप अपने कैमरे से दूर जाते हैं, जैसे अभी मैं मेरे कैमरे से मैं हूँ इतना दूर, तो आपको एक पता ही चल गया होगा कि आवाज़ जो है वो कैसी रिकॉर्ड हो रही है मेरे मोबाइल फ़ोन पर। ये अगर मैं और दूर चला जाऊँ तो आपको पता चल गया होगा कि जो आवाज़ है वो थोड़ी सी लो आ रही होगी। बट ये जो दिक्कत है ये आपकी इस बोया माइक के साथ नहीं आएगी जो अभी हम कनेक्ट करेंगे। सो चलिए दोस्तों, कनेक्ट करते हैं हमारा बोया माइक। सो ये मैंने दोस्तों यहाँ पर हमने कनेक्ट कर लिया है हमारे बोया माइक को, और अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो आ रही है इस बोया माइक के थ्रू। बोया माइक की खास बात या लैपल माइक की खास बात अगर मैं करूँ, आप अपने कैमरे से क्लोज रहे या फिर अपने कैमरे से दूर चले जाए, आपकी जो आवाज़ है वो आपकी वैसी ही आएगी जैसी आपकी रिकॉर्ड हो रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अपने कैमरे से लगभग 5 मीटर दूर हूँ, और ये जो वायर है ये भी लगभग शायद 5 मीटर ही है, थोड़ा और मैं पीछे जा सकता हूँ। सो यहाँ पर आप मेरी आवाज़ जो सुन रहे हैं वो सुन रहे हैं इस बोया माइक के थ्रू। और यहाँ पर मैंने ये माइक निकाल लिया है। सो ये देखिए, ये मैं बात कर रहा हूँ बोया माइक के थ्रू, और ऐसे आप देखिए ये मैं हूँ इतना दूर, और ये आप सुन पाएंगे कि जो आवाज़ है, जो ऑडियो है वो रिकॉर्ड हो रही है इस कॉलर माइक के थ्रू। और ये जो आवाज़ है आप सुन पाएंगे बहुत ही साफ़, बहुत ही क्लियर। आपको एक अगर आप सिंगर्स है तो आपको एक अंदाज़ा आ गया होगा कि जो आवाज़ है वो आपके फ़ोन पर कैसे रिकॉर्ड होगी। सो यहाँ पर आप चाहे कैसे भी बात करें, एकदम स्लो बात करें, अच्छे से बात करें, प्यार से बात करें, आपकी जो आवाज़ है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर आपके कानों तक पहुँचेगी।
सो बहुत ही बेहतरीन सा ये माइक, और होप सो कि आपको जो है इसकी ऑडियो पसंद आई होगी। सो ख़रीदना चाहे ज़रूर ख़रीदें, जो लिंक है वो मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर। अभी क्लिक करें, अभी परचेस करें, बहुत ही काम का ये माइक। अब यहाँ पर बात आती है कि इस माइक के आउटडोर कंडीशन की। अगर आप आउटडोर पर शूट कर रहे हैं तो ये माइक पर रिकॉर्डिंग कैसी होगी उसके बारे में भी शायद आपको बताना ज़रूरी है। तो चलते हैं आउटडोर कंडीशन पर। इसकी आवाज़ मैं आपको सुनाता हूँ कि ट्रैफिक या भीड़ भाड़ एरिया में कैसी रिकॉर्ड होगी इसकी आवाज़। सो दोस्तों, यहाँ पर मैं खड़ा हूँ आउटडोर कंडीशन पर, और आप सुन पाएंगे कि बोया माइक जो है मेरी आवाज़ कितने अच्छी तरह से रिकॉर्ड कर पा रहा है। और मैं आपके लिए थोड़ा सा धीरे से बात करता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि ये बोया माइक जो है मेरी आवाज़ आप तक, आपके कानों तक लेकर आता है कि नहीं। पीछे आप देख पाएंगे बहुत सारे व्हीकल है और मैं इस वक्त ओपन कंडीशन पर हूँ। सो दोस्तों, ये था एक छोटा सा एग्जांपल आउटडोर कंडीशन का कि अगर आप व्लॉगिंग करते हैं आउटडोर कंडीशन पर तो बोया माइक कैसे काम करेगा। सो दोस्तों, होप सो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा इस बोया माइक की जो ऑडियो क्वालिटी है कैप्चर करने की। सो दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है हमारा चैनल, और बने रहिए हमेशा हमारे वीडियो के साथ। सो यहाँ पर मैं दोस्तों लाया हूँ आप सभी के लिए बोया M1 माइक, जो यहाँ ये आप देख पाएंगे ये लगा हुआ है। इसके साथ एक छोटी सी टेस्टिंग उन लोगों के लिए जो गाना गाने के शौकीन है। सो मैं हल्का सा गाना गाकर आपको डेमो बताऊँगा कि इस पर आवाज़ सिंगर्स की कैसे रिकॉर्ड होगी। सो शुरू करते हैं। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। अभी मुझ में कहीं बाकी थोड़ी सी है जिंदगी। उम्मीद है दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि अगर आप सिंगिंग करना चाहते हैं तो उसके साथ कैसे जो आवाज़ है वो रिकॉर्ड होगी। सो यहाँ पर एक हल्का सा डेमो आप सब लोगों के लिए था विदाउट एनी इंस्ट्रूमेंट। सो बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो हमेशा देखते रहे। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर करें भैया। थैंक यू, आज के लिए इतना ही।